अस्सलाम वालेकुम जी। शुएब आरिफ के साथ लाइव और 91 पर ब्रेक पहुंचा हुआ है और मोहम्मद आसिफ अपनी सुप्रीम फॉर्म में है इस वक्त माशाल्लाह। तकरीबन सारे मैचेस वन विज़िट खेले हैं और इस ब्लैक के साथ 99 हो जाएगा और इसके बाद नाइन्टी नाइन का ब्रेक हो चुका है जी। सेंचुरी ब्रेक हो गया और टूर्नामेंट का हाईएस्ट ब्रेक प्राइस भी उठाने में इस वक्त बहुत इंटरेस्टेड मोहम्मद आसिफ। एक 105 सेंचुरी पे अनाउंसमेंट आपने की हुई है, वो भेज दें, कोई बात नहीं। वो सारे चैरिटी में जाने हैं सेंचुरी प्राइस के। क्या अनाउंस करना था, मैं असल में कोई और हिसाब किताब इधर कर रहा था, इसलिए कमेंट्री में नहीं बैठा आप लोगों के साथ। 110 का ब्रेक हो गया जी, 132 हो जाएगा अगर क्लियरेंस करते हैं मोहम्मद आसिफ एक्सपेक्टेड। अभी भी सुबह के 5:30 बजे 182 लाइव व्यूवर्स। जी वाकई बड़ा ज़बरदस्त खेले आसिफ आज, सारे मैचेस बहुत अच्छा खेले। स्पेशली ये बिल्कुल सीधा आ गया जी, देखते हैं क्या करते हैं, लेकिन शायद पंगा ना लें और नहीं लिया पंगा क्योंकि हाईएस्ट ब्रेक हो रहा था। 2000 आसिफ भाई को इस सेंचुरी पे। ठीक है जी मोहम्मद सलीम, 2000 पे इनबॉक्स कर दें जी अपना नंबर। Huge clap. Huge clap.